बार बार फ्रिज जमने का झंझट। वर्लपूल 235L ट्रिपल डोर रेफ्रिजरेटर फ्रोस्ट फ्री कूलिंग, एनर्जी सेविंग और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ फ्रूट्स, वेजीज और डेयरी को फ्रेश रखे। जियोलाइट और मॉइस्चर रिटेंशन टेक्नोलॉजी से खाना लंबा टाइम तक ताज़ा रहे। Amazon का लिंक नीचे है, क्लिक करके अभी खरीद सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और भी यूज़फुल प्रोडक्ट के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।